कि नमस्कार दोस्तों आज आपके सामने में उन्पस्तित हुए कविता लेकर कविता का सिर्षक है हमारे पिता हमारे भगवान कविता पार्टिस प्रिकार है मां जननी है और है सबसे महां पर पिता भी कम नहीं वो है आस्मान पर पिता भी कम नहीं वो है आस्मान दिल में अपने प्यार को छुपाए रखना बच्चे बिगड़ न जाए इसे जाहिर न करना डाट न फटकार न सही राह दिखाना भर जिन्दगी ये कलाकारी दिखाना है नहीं आसान सच में वो ही है इस धरा पे हमारे भगवान शंतान छोटी होया बड़ी पिता रखता है हमेशा ध्यान शंतान की तरक्की पर पिता हो जाता है फिर से जवान मस्तक हो जाता है उसका गर्व से महान राह भटकने से दिलो दिमाग में होता है ध्यमाशान शंतान के राह भटकने से दिलो दिमाग में होता है घ्यमाशान शंतान को दुखी देखकर पिता हो जाता है परिसान सच में वो ही है इस धरा पे हमारे भगवान साथ में अगर हैं बच्चों के पिता तो उन्हें ना होती कोई फिगर न चिन्ता पिता के वो डंडे वो गुश्चा वो कनेथी वो ठुस्सा वो थपड वो लपड वो डांट वो फटका वही तो है पिता का असली प्याद पिता के वो डंडे वो गुश्चा वो कनेथी वो ठुस्सा वो थपड वो लपड वो डांट वो फटका वही तो है पिता का असली प्यार जो हमारी जिन्दगी देता सुधा पिता अपनी संतान से कभी कुछ नहीं लेता जर्रत हो या नो हो संतान को सदा कुछ नो कुछ देता हर पिता का होता है एक ही अंतिम सपना कयामत के दिन उसके सब को उसका बेटा दे कंधा अपना और पितर पक्ष में तरपन करने वाला कोई पुत्र हो अपना ऐसा होता है हमारा पिता और उसका सपना आओ बच्चे आओ बच्चो आज हम सब एक प्रण लेते हैं पिता का मस्तक कभी जुखने नहीं देते हैं ऐसा कर्म करने का निश्चा लेते हैं अपने भगवान को कभी दुखी नहीं होने देते हैं क्योंकि हमारे पिता है इस धरा पे हमारे भगवान बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों लाइप जरूर कीजेगा मेरे इस वीडियो को अगर पसंद आए तो कमेंट भी कीजेगा और प्लीज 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 मेरे इस यूट्यूब चैनल परामांट धीजन को सब्सक्राइब करने के लिए नहीं बुरियेगा बहुत बहुत धन्यवाद